हेलो दोस्तों, आज हम वेज बिरयानी बनाएंगे। वेज बिरयानी बनाने की सामग्री: कटे हुए सब्जी, गोभी, टमाटर, आलू, प्याज, मिर्चा, धनिया का पत्ता, तेल। जब कुकर गर्म हो जाए तो हम तेल डालेंगे। मिर्चा डालेंगे, प्याज डालेंगे, मिक्स करेंगे। प्याज का कलर ब्राउन होने लगा है। अब हम इसमें आलू डालेंगे कटे हुए, मिक्स करेंगे। गोभी डालेंगे, टमाटर, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं। अब इसमें हम चावल डालेंगे, नमक स्वाद के अनुसार। आप यहाँ देख सकते हैं। कुछ देर तक हम इसी तरह मिक्स करेंगे। अब हम पानी डाल देंगे। प्रेशर कुकर बंद कर देंगे और 20 मिनट तक पकाएंगे इसको। हमारा वेज बिरयानी बन के तैयार है। आप यहाँ देख सकते हैं, देखिए। इसमें हम कलर डालेंगे, फूड कलर, ताकि ये देखने में अच्छा लगे। धनिया का पत्ता डालेंगे। हमारा वेज बिरयानी बन के तैयार है।
देखिए कितना अच्छा कलर आया है। थैंक यू मेरा शो देखने के लिए।